شرقت نفسي بنور يفوهادي حينما رددت يا رب العزاني وانتشت روحي وصارت دموعي يا إلهي خذ بقلبي من رجائي أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العزاء وانتشت روحي وخلقي. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک دوسری بہن تھی, یہ بھی حضرت حلیمہ کے گود میں پلتی تھی اور آپ کے ساتھ اپنا وقت گزارتی تھی. اب اس کے بعد مدت ہوئی, آقا کی نبوت کا اظہار ہوا اور ظہور نبوت کے بعد آپ کی ہجرت ہوئی اور 13 سال مکے کی زندگی کے بعد آپ مدینے کو چلے گئے. ادھر لوگوں نے حضرت شیما سے پوچھا کہ شیما تمہارا ایک دو شریک بھائی تھا اور ان کا نام محمد ابن عبداللہ تھا, تمہیں یاد بھی ہے؟ اس نے کہا کہ خوب یاد ہے, ہم بچپن میں حلیمہ کے گود میں کھیلا کرتے تھے اور ایک دوسرے سے اپنا دل بہلایا کرتے تھے. فرمایا تمہیں پتا ہے کہ اب وہ مدینے میں ہیں اور انہوں نے نبوت کا دعویٰ کیا ہے اور لوگ ان کے قریب آتے ہیں, ان کی باتوں کو سنتے ہیں اور اب تو ان کی بات دنیا میں اتنی پھیل رہی ہے کہ بڑے بڑے وقت کے سرداروں کے نمائندے ان کے پاس آتے ہیں, علاقوں کے بادشاہ ان سے ملنے کے لیے آتے ہیں, بڑے بڑے قاصد اور سفیر ان کے قدموں میں بیٹھتے ہیں. تجھے بھی کبھی اندازہ ہوا کہ تو اپنے بھائی کو سے ملاقات کرے اور دیکھے کہ وہ تجھے پہچانتا بھی ہے یا نہیں پہچانتا ہے؟ شیما کہتی ہے میرے دل میں گدگداہٹ پیدا ہوئی اور میرا جی چاہا کہ چلو اپنے بھائی سے ایک ملاقات تو کروں جن کے اتنے چرچے سن رہی ہوں, تذکرے میرے کانوں میں پڑ رہے ہیں. جب میں نے جانے کا ارادہ کیا تو ایک ٹولی عورتوں کی تیار ہوئی میرے سہیلیوں کی, انہوں نے کہا کہ شیما اگر تم جا رہی ہو تو ہم بھی تمہارے ساتھ مدینے کو چلیں گے اور وہاں کے ماحول کو دیکھیں گے اور تمہارے سفر کے ساتھی بنیں گے. کہتی ہے کہ میں اپنے سہیلیوں کو لے کر مدینہ طیبہ اونٹوں کا قافلہ تیار کیا اور سفر کیا اور جب مدینہ طیبہ کی سرحد پہ پہنچے تو صحابہ کرام کا وہ طبقہ جو گشت کر رہا تھا اور مدینہ کے حدود کی حفاظت کر رہا تھا, انہوں نے دیکھا کہ کچھ اجنبی عورتیں ہیں اور ان کا لباس بھی مدینہ طیبہ کے لباس سے جداگانہ ہے اور وہ چلے آ رہے ہیں. تو انہوں نے قافلے کو روکا اور پوچھا کہ تم کون ہو اور کہاں سے آئے ہو اور کس سے ملنے کے لیے آئے ہو؟ تو وہ عورتیں گھبرا گئیں لیکن شیما ان میں بے باک خاتون تھی. اس نے آگے آواز بلند کہا کہ دور ہٹ جاؤ اور ہم سے کچھ مت پوچھو اور جاؤ اور اپنے نبی سے کہنا کہ تمہاری بہن شیما تم سے ملنے کے لیے آئی ہے. صحابہ حیرت میں پڑ گئے کہ ہمارے آقا کی کوئی بہن ہے اور وہ مکے میں رہتی ہے اور وہ اپنے نبی سے ملنے کے لیے, اپنے بھائی سے ملنے کے لیے آئی ہے. لیکن ادب کے مارے انہوں نے شیما کے قافلے کو کچھ نہیں پوچھا, پیچھے ہٹ گئے اور سیدھے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے قدموں میں آئے اور کہا اللہ کے نبی ایسے ایسے عورتوں کا ایک قافلہ آیا ہے, ہم نے انہیں روکا اور پوچھا اور جاننا چاہا کہ تم کون ہو؟ تو یہ خاتون ان میں بے باک ہے. اس نے بآواز بلند کہا کہ دور ہٹ جاؤ اور ہم سے کچھ مت پوچھو, اپنے نبی سے جا کے کہہ دو کہ تمہاری بہن شیما تم سے ملنے کے لیے آئی ہے, اگر وہ اجازت دے تو ہم آ رہے ہیں ورنہ ہم پلٹ جائیں گے. یہ سنتے ہی صحابہ کہتے ہیں کہ آقا بیتاب ہو گئے, چہرہ بے چین ہو گیا, آنکھوں میں آنسو محبت سے چمکنے لگے. فرمایا بے شک وہ میری بہن ہے, اسے پورے اکرام کے ساتھ لاؤ اور کوئی دل آزاری کا معاملہ مت ہونے دو اور جاؤ اور ان کو اہتمام سے لاؤ. اب وہ صحابہ کا قافلہ گیا اس عورتوں کی اس آنے والی جماعت کو اور لانے کے لیے. ادھر آپ نے فرمایا کہ مسجد نبی کے صحن کو صاف کرو, اسے جھاڑو دے دو اور اپنے گھر والوں سے کہا کہ جو اچھی چادریں ہیں بھیج دو تاکہ میں اپنے بہن کا استقبال کروں اور اس کے ساتھ اکرام کا معاملہ کروں. حضرت شیما کہتی ہیں جب ہم پہنچے تو مسجد نبی کے صحن کے قریب تو میں نے دیکھا کہ آقا سے محبت کرنے والوں کا ایسی محبت ہے کہ دنیا میں کبھی ایسی محبت کو سوچا بھی نہیں جا سکتا اور دیکھا بھی نہیں جا سکتا. آقا ایک طرف دیکھتے ہیں تو صحابہ آپ کے چہرے انور کو دیکھتے ہیں, جب آقا ان کی طرف پلٹتے ہیں تو ادب سے نگاہیں گر جاتی ہیں اور آنکھیں جھک جاتی ہیں, وہ اپنے نبی سے آنکھ میں آنکھ ملانے کو تیار نہیں ہے. ایسی ادب کا نمونہ صحابہ کرام نے دیا ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے دنیا سے پردہ فرمانے کے بعد جب صحابہ سے لوگ پوچھتے کہ آقا کا حلیہ مبارک بیان کرو تو ایک بڑا طبقہ تھا
जो जिनकी चीखें निकल जाती थी और रो के उनका बदन कांप जाता था और कहते थे कि अपने नबी की अजमत में कभी जी भर के देखने का मौका नहीं मिला, तो हम कहां से आका का हुलिया बयान कर सकें। ये तो अबू बकर उमर का मकाम था जो आका के करीब बैठते थे और आका के चेहरे अनवर के फैज से गोया बिर्रास इस्तेफादा करते थे, वरना हमारे में मजाल भी नहीं थी। जब आका किसी और तरफ देखते तो हम दबी आंखों से आपको देख लेते, जब आका हमारी तरफ मुतवज्जे होते तो अदब से हमारी निगाहें झुक जाया करती थी। अब यह मंजर सीमा देख रही है कि ओहो मोहब्बत के ऐसे मनाजिर होते हैं, और मेरे भाई का इतना ऊंचा मकाम है कि बड़े बड़े सफीर और कासिद बैठे हैं और इलाकों के सरदार बैठे हैं और अदब के मारे उनके बदन में हरकत भी नहीं हो रही है। अगर आप कुछ पूछते तो जवाब देते हैं, फिर अपनी जगह खामोश होते हैं। तो फरमाया मेरे भाई का रोब मुझ पे पड़ने लगा और दबदबे से मेरी तबीयत में एक किस्म की हैबत होने लगी। आपने जो मुझे आते हुए देखा तो खड़े हो गए अपनी जगह पे और फरमाया मेरी बहन सीमा आजा मेरे करीब आजा, अरसे से मैं तुझे याद करता हूँ लेकिन मुझे पता नहीं कि तू कहाँ पर थी, अल्लाह ने तुझे भेज दिया, आ अपने भाई की आंखों को ठंडा कर दे। मैं घबराते हुए आगे बढ़ने लगी। फरमाया कि सीमा अपनी सहेलियों को इस चादरों पर बिठा दे और तू मेरे पड़ोस में आ जा। मैं डरते डरते आपके करीब आई, जब करीब पहुंची तो आपके जिसमें मुबारक पे चादर मुबारक पड़ी थी। आपने तेजी से उस चादर को खींचा और फैला के फरमाया सीमा नीचे मत बैठना, इस चादर पे बैठ जाना। तो मेरी चीख निकल गई, मैंने कहा आका आप तो मेरे भाई हैं लेकिन आपके तकद्दस और आपके आपकी बुजुर्गी को देखकर मेरा दिल वैसे ही हैबत से लर्जा बांधाम है और मुझ में कैसी जुरात कि वो चादर जो आपके जिसमें मुबारक पे पड़ी हो मैं उस पर कैसे अपने कदम रखूं। आपने फरमाया सीमा तू मेरी बहन है, मुद्दतों के बाद अल्लाह ने मुझे तुझसे मिलाया है, अपने भाई के दिल को ठंडा कर दे और मेरी तमन्ना को पूरी कर दे, आजा आजा मैं इस पे तुझे बैठा हुआ देखना चाहता हूँ। सीमा कहती है मैंने भाई के मुतालिबे को पूरा किया लेकिन मेरा बदन उनकी हैबत से कांप रहा था और मेरा जिस्म लरज रहा था। आपने फरमाया सीमा याद करो उस जमाने को जबकि हलीमा के गोद में तुम और हम खेला करते थे, तुम दूर तक जाते थे मेरी मोहब्बत में दौड़े हुए आते थे कि मैं सलामत हूँ या मुझे किसी जानवर ने पकड़ तो नहीं लिया, मुझसे खेलते थे और दिल बहलाते थे। सीमा तुम्हें याद है एक मर्तबा मोहब्बत में तुमने मेरे कोहनी के ऊपर और मोहंडे के नीचे मेरे हिस्से को तुमने इस बदन के तुमने अपने दांतों से कतरा था, आज तक वो दांतों के निशान मौजूद है। जब तुम याद आते हैं तो मैं उसे प्यार करके तुम्हारी मोहब्बत की तस्कीन का सामान करता हूँ। सीमा कहती है मेरा कलीजा पिघलने लगा और मेरा दिल बेकरार हो गया कि कैसा मोहब्बत वाला भाई है कि इन मशागिल के बीच में वो मेरी मोहब्बतों को याद करता है और मेरा इतना ख्याल करता है। सीमा कहती है कि आका के अखलाक को देखकर उनकी मोहब्बतों के नजारों को देखकर मेरा दिल इतना पिघला कि मैंने कहा कि आई तो थी मैं अपने भाई से मिलने के लिए और इब्ने अब्दुल्ला को देखने के लिए लेकिन दिल बेकरार है बाप को मोहम्मद रसूलुल्लाह पुकारने के लिए। आप वो ईमान का कलमा मुझे भी पढ़ा लीजिए और अपनी गुलामी में मुझको भी दाखिल कर लीजिए। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ईमान की दौलत से सरफराज फरमाया और उनको ईमान का कलमा पढ़ाया। आप खुशी के मारे आपकी आंखों से आंसू टपक गए। आपने फरमाया मौला आप कैसे करीब हैं कि आपने अपने नबी की मोहब्बत में उसकी बहन को खींचे खींचे पहुंचा दिया और उसे जहन्नम से बचने के असबाब दे दिए और उसे जन्नत का हकदार बना दिया। सीमा कहती है कि आका की उस मोहब्बत से मेरा दिल पिघलने लगा। आपने फरमाया मेरी बहन अगर तू रहना चाहे तो मैं मदीने में तेरे लिए कोई ठिकाना बना दूं और तेरे लिए कोई घर का इंतजाम कर दूं और अगर जाना जरूरी है तो बतला दे मैं तेरे लिए सफर का इंतजाम कर दूं। सीमा कहती है मैं हिचकियों और सिसकियों में थी, मैंने कहा कि मेरे भाई ऐसी मोहब्बतों के बाद मैं आपके कदमों को छोड़ के कहाँ जा सकती हूँ, आप अल्लाह के नबी हैं और मैं आपकी बांदी हूँ लेकिन मैं आपने वो कलमा मुझको पढ़ाया है कि अब मेरा जी चाहता है कि मैं अपने कबीले वालों को जहन्नम की आग से बचाऊं और मैं मक्के की औरतों को हक का पैगाम सुनाऊं, अगर जिंदगी बचेगी तो फिर आपके कदमों में आऊंगी वरना आपके पैगाम हक को लेकर मैं मक्के को जाने के लिए बेचैन हूँ। आका ने फरमाया ठीक है। साहबा से फरमाया अच्छे ऊँटों में से एक ऊँट का इंतखाब करो। फिर आप ही ने उस इंतखाब का को अपनी निगाहों से किया, उस ऊँटनी को लाया, अपने हाथों से उसका कजावा कसा और उसके रिकाब डाले और फरमाया कि सीमा इसके ऊपर बैठ जा। जब सीमा को बैठने में तकल्लु हुआ तो फरमाया बहन इसमें तुझे तकलीफ होगी, मैं बैठ जाता हूँ
तू मेरे कांधों पर पैर रखकर इसके ऊपर चढ़ जा। शीमा की चीख निकल गई। उसने कहा आका इतनी बड़ी गुस्ताखी मैं कहां से करूं कि आपके मुबारक कांधों पर और ये गुनाहगार कदम कैसे पड़ेंगे। फरमाया शीमा तुम मेरी बहन हो, अपने भाई के दिल को ठंडा करो, पता नहीं फिर यहां मिलोगी या आखिरत में मिलोगी। कम अज कम मुझे सुकून तो होगा कि मैंने अपने बहन के साथ कुछ सुलूक किया, कुछ मोहब्बत का मामला किया। आपने मोहब्बत के साथ अपने कांधों पर बिठाकर उनको ऊंट की पीठ पर सवार करवाया और जब वो ऊंट की पीठ पे बैठ गए तो फरमाया कि आपने आवाज लगाई और घराने नबूवत में ऐलान किया कि जो चीज तुम्हें महबूब है और जो तुम देना पसंद करती हो लाओ ताकि मैं अपने बहन को हदीये में दे दूं। इतने हदाये दिए कि ऊंटनी की पूरी पीठ हदाये से लद गई और तहाइफ से भर गई। और फिर उसके बाद आपने ऊंटनी की नुकेल पकड़ी और मुझे इस्लाम की बातें समझाना शुरू की और जब ऊंटनी को लेकर चलने लगे शीमा कहती है फिर मेरी चीख निकली। मैंने कहा या नबी अल्लाह आप ठहर जाइए और मुझे रुख्सत कर दीजिए और अगर आप चलने का इरादा करते हैं तो मैं उतर जाती हूँ और आप बैठ जाइए। फरमाया मेरी बहन बैठे रहियो, अपने नबी को जी भर कर अपने भाई को देख लेने दो और अपनी आंखों को ठंडा करने का मौका दो। मुझे उतरने नहीं दिया, यहाँ तक कि मस्जिद नबी से मस्जिद कुबा तक 3 मील का रास्ता रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पैदल चलकर और अपनी बहन को ऊंटनी पर सवार कराकर उनको रुख्सत किया और वहां से फिर वो आगे बढ़ी। कहती है कि मैं बिल्कुल बेताब और बेकरार चली। जब मक्के में दाखिल हुई तो मुझको औरतों ने घेर लिया कि दिन बहुत हो गए, तौको से ज्यादा हो गए, हम डर रहे थे कि तुम किसी हादसे का शिकार हो गए या नबी की मोहब्बत में तुम वहीं ठहर गए। पहले ये बताओ कि तुमने अपने भाई को कैसे पाया। शीमा कहती है कि मेरी चीखें निकल गईं और मैंने कहा मैं कसम खा के कहती हूँ जमीन की आंखों ने और आसमान के साये ने आज तक ऐसे भाई को नहीं देखा होगा जैसा भाई मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जैसा अल्लाह ने मुझे अता फरमाया। उनके अखलाक, उनकी मोहब्बत, उनकी बेकरारी, उनकी बेताबी ऐसी रही और उन्होंने मेरे साथ ये सुलूक किया। शीमा कहती है मैंने जब आका के औसाफ बयान किए और उनका तस्करा किया तो ऊंटनी से उतरने से पहले पहले 70 औरतें इस्लाम में दाखिल हो गईं और उन्होंने ईमान का कलमा पढ़ा। फिर जब मैं अपने कबीले में पहुंची लोग मुंतजिर थे, मैंने दीन का पैगाम पहुंचाया, आखिरत की तफसील बताई, आका की बेकरारियां सुनाई तो 300 घराने इस्लाम में दाखिल हुए। इसकी इत्तला मदीने को पहुंची तो नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बेकरार हो गए और आपके आंसू बेख्तियार बह पड़े। आपने फरमाया मौला आपने कितनों को जहन्नम से बचने का सामान फरमाया।